और एक शायर बाजा है लेकिन शायरी सुनाओ में लेकिन कुछ दर्द होला। दर्द ही होला कि दिल में थामे कहीं और नहीं निगाहें पे है। दिल थामे कहीं कहीं निगाहें हैं, पीछे गेहूं है आगे सरसों है, यही मेरी शायरी थी कल परसों है। देर रात यही शायरी चलती रहेगी, सुनना है तो सुनो नहीं तो बंद करके मोबाइल सो। हमारी पेपर थी 10 की तब भी मोबाइल चलाया, आज तक 11 में आगे रील बनाया। हमें तो अपनों ले लूटा क्या गैरों में दम था, हमारे पास मोबाइल ऐसी थी जिसमें रिचार्ज कम था। जय हिंद जय भारत।